إن الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نختص بذكر خلفاء الراشدين المهديين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك هو الفوز العظيم معزز اور محترم حاضرین اور شائقین خطابات دینیہ یہ بڑے ہی فخر کی بات ہے اور شکر کی بات ہے کہ اس پرفتن دور میں بھی آپ جیسے شمع رسالت کے پروانے یہاں پر آئے ہوئے یہ یقیناً مستقبل میں امت محمدیہ کے لوگوں کے لیے یہ بڑی خوش آئند بات ہے. یعنی وہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ علامہ اقبال کا شعر تھا کہ ازل سے آج تک شرار بولہبی سے چراغ مستقبی آزمودہ کار ہے. کہ اس شعر کا مطلب ہوتا ہے, میں نے آپ کو مطلب اس لیے سنایا تھا کہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو, ازل سے آج تک شرار بولہبی, شرار کہتے ہیں چنگاریوں کو, جس شولہ بھڑکتا ہے اس میں سے آپ دیکھتے ہیں کچھ ایسے چھوٹی چھوٹی چنگاریاں نکلتی ہیں, اڑتی ہیں, وہی ہوتے ہیں شرارے. تو بولہبی فتنہ گری, فتنہ پروری سے یہ چراغ مستقبی آپ سب ہو, یہ علماء کرام ہیں, یہ آزمودہ کار ہیں, مکمل طور پر لگے ہوئے ہیں تاکہ چراغ مستقبی بجھنے نہ پائے. یہ انہی کوششوں کی ایک کڑی ہے جس میں آپ شامل ہیں, اور بلا شبہ میں کہہ سکتا ہوں اور کہتا ہوں کہ آج کی گھڑی آپ لوگوں کے نام عمل میں یہ درج ہو چکا, فرشتوں نے لکھ لیا, یہ کرامن کاتبین نے بھی لکھ لیا, اس مجلس کے حاضرین فرشتوں نے بھی لکھ لیا کہ آپ لوگ بلا شبہ ایک بہت ہی نیک عزم کے ساتھ, نیک تمنا کے ساتھ یہاں حاضر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی حاضری ہماری حاضری قبول فرمائے. یوں تو تقریریں آپ بہت سن رہے ہیں, لگاتار سن رہے ہیں, ابھی کل بھی وہاں پروگرام تھا, کل ہی ہے گالا مزدور مسالہ میں آج ہے, ڈوگری بھلیا میں کل تھا, اور اس طریقے سے اللہ کے فضل و کرم سے ایک تسلسل ہے. پھر بیچ میں جمعہ تھا, یہاں بھی جمعہ کی نماز ہوئی. آپ لوگ سنتے ہمیں صدارتی کلمات میں آپ کو بس اتنے کہوں گا, ایک آیت کریمہ, وَمَنْ أَظْلَمْ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. یہ سورہ سجدہ کی پہلے رکوع کی دوسرے رکوع کی آخری آیت ہے. یہ اللہ کے رسول ہر ہفتے امت پر دہراتے تھے ان آیتوں, سورہ سجدہ کو, سورہ دہر کو. یہ ایک قانون بیان کیا گیا ہے اس آیت کے اندر, اور بہت بھینکر قانون ہے. آپ کو اسی بھینکر منظر کو میں بتلانا چاہتا ہوں اور آپ کو بچانے کی کوشش کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو بچنے کی توفیق دینا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس سے بڑا ظالم دنیا میں کوئی نہیں ہے. یہ مولانا لوگ بیٹھے ہیں, ازلم
ہوشیاری سے مکاری سے اسے روکا جائے قرآنی آیات بیان کر کر کے، اس کے باوجود وہ نہ مانے نہ سنے، اپنے آپ کو ان برائیوں سے نہ روکے، تو وہ ہمارے رب کی کسوٹی پر دنیا کا سب سے بڑا ظالم آدمی. آپ اللہ رب العالمین کے اس جملے پر غور کیجئے کہ دنیا کا سب سے بڑا ظالم آدمی ہے، وَإِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ، اور ایسے لوگوں کو میں مجرم گردانتا ہوں. دیکھو جب مقدمہ قائم ہوتا ہے عدالت میں تو ایک ہوتا ملزم، وکیل صفائی جو ہوتا ہے، اگر کہہ دے کوئی وکیل اپوزٹ میں لڑنے والا کہ یہ مجرم ہے، فوراً توڑتا ہے کہ یورانا ربی جرم ثابت نہیں ہوا، یہاں اللہ تعالی جرم ثابت کرتا ہے، اس بات کو دھیان میں رکھو. انا من المجرمین منتقمون، ایسے مجرموں سے، ایسے کرائمنل لوگوں سے میں بدلہ لوں گا. اے ایک بات یاد رکھو کہ جب اللہ بدلہ لینے پر تل جائے گا تو دنیا کی کوئی طاقت بچا نہیں سکتی. بس صدارتی کلمات بھی اتنے ہیں، اس لیے کہ آپ لوگ جو ہے تقریر سننے آئے ہیں، قال اللہ وقال الرسول کی باتیں سننے آئے ہیں، تو یہ میرا آپ کو پیغام ہے. اللہ تعالیٰ اسے قبول کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. ہمارے ان ناموں اور علماء کرام سے آپ کو جو سننے کو ملے اس کو ذہن میں بھی بٹھائیے، دل کی گہرائی میں بھی بٹھائیے، اپنے گھروں میں جگہ دیجئے، اپنی دکانوں میں جگہ دیجئے، اپنے مکانوں میں جگہ دیجئے، اپنے دوستوں کی محفلوں میں جگہ دیجئے، اور خواتین خانہ اور اہل بیت کے محفلوں میں جگہ دیجئے، اس کو باقاعدہ نمایاں کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس بات کی توفیق. میں نے جو آیت تلاوت کی ہے اس کے ضمن میں میں تقریر کروں گا، تھوڑی سی اجازت ہے. دیکھیے قرآن جو ہے وہ پیش آمدہ حادثات جو آنے والے وقت میں، چاہے وہ آنے والا وقت اسی زندگی میں ہو، چاہے وہ آنے والا وقت موت کے وقت ہو، اور چاہے وہ آنے والا وقت موت کے بعد ہو، برزخ کی حالت کا ہو، اور چاہے حشر کے بعد کا ہو، یہاں جو منظر میں پیش کرنے جا رہا ہوں وہ حشر کا ہے، میدان محشر کا ہے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے صدق دل سے یہ بات کہنے کی توفیق دے، اور آپ کو صدق دل سے یہ بات سننے کی اور سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے. یہاں مخاطب کیا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کو بالکل افہام و تفہیم کے انداز میں کہنا چاہتا ہوں، سمجھانا چاہتا ہوں اس تقریر میں. یہاں خطاب نبی کو کیا گیا ہے، بولو صلی اللہ علیہ وسلم، مخاطب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کیا ہے؟ یوم تر المومنین والمومنات، اے نبی محترم جس دن آپ دیکھو گے مومنین کو، مومنات کو، یعنی مومن مردوں کو، مومنہ عورتوں کو. میری مائیں اور بہنیں بھی بہت دھیان سے اس بات کو سنیں گی. آپ کے رب کا یہ کلام ہے، میں اس کو دہرا رہا ہوں، آپ کے کانوں تک پہنچا رہا ہوں. یہ مسجد، اس کی دیواریں، اس کی چھت، اس کے ذرے ذرے اور یہ گالا مسالہ کی سڑکیں اس بات کی گواہی دیں گی قیامت کے دن کہ نیاز نے یہ بات پہنچائی تھی، اس منظر سے ڈرایا تھا. اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یوم تر المومنین والمومنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبایمانہم، اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس دن دیکھو گے، کیا دیکھو گے؟ یہ مومن مردوں کو، مومنہ عورتوں کو دیکھو گے کہ ان کی روشنی دائیں بائیں، آگے پیچھے، اوپر نیچے، روشنی چل رہی ہوگی، اور اسی روشنی میں وہ لوگ آگے بڑھتے چلے جائیں گے. معلوم یہ ہوا کہ میدان محشر میں ایک مرحلہ ایسا آئے گا جہاں ہمیں پرسنل لائٹ کی ضرورت پڑے گی،
और वो पर्सनल लाइफ हमारी क्या होगी, ईमान हमारा, अमल हमारा, ये दुनिया का अमल है। इसलिए हमारा ईमान हमारा अमल ये सोलह होना चाहिए, अगर उससे आपको मैदान माशर में रोशनी चाहिए तो। और जानते हो ये रोशनी कब लगेगी आपको, बहुत ध्यान से सुनना, जन्नत में जाने से पहले आपको पुल सिरात से गुजरना होगा। पुल सिरात आप जानते हैं, लोग कहते हैं कि बाल से बारीक है, तेज से तेज तर, नहीं, उसकी कोई कैफियत आप हदीस की किताबों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से नहीं बयान कर सकते, सुना ही नहीं सकते, दिखला ही नहीं सकते कोई हदीस। वो जो भी कैफियत बयान किया उलमा इकराम ने, वो पुल सिरात के मुश्किल उसको सामने रख करके कहा है कि पुल सिरात पर चलना इतना ही कठिन है, इतना ही दुश्वार है जैसे किसी बाल पर चलना, पुल सिरात पर चलना इतना ही मुश्किल है जैसे तलवार की धार पर चलना, समझे। और मुस्लिम शरीफ की एक रिवायत, लंबी रिवायत है, पुल सिरात के दाएं बाएं जब आपको जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा तो बहुत ही खारदार तेज नुकीले कांटे होंगे लोहे के, और जब आप पुल सिरात पर कदम रख के आगे भागेंगे तो ये दोनों तरफ से आपको नोचने दौड़ेंगे ये कांटे। बाज रिवायतों में है कि जब आप पुल सिरात क्रॉस करते करते आखिर में पहुंचेंगे तो आपके जिस्म से कुछ हिस्से गोश्त के नोचे जा चुके होंगे, काटे जा चुके होंगे, वही कांटे। उसके बाद आप जिंदा बच गए तो जाकर के एक नहर है, नहर हयात नाम है उसका, उसमें गुस्ल दिलाया जाएगा और उसके बाद आप बहुत खूबसूरत जवान बन करके निकलेंगे, समझे। ये मोमिनीन की बात यही जिक्र की जा रही है यहां पर, यौम तरल मोमिनीन वल मोमिनात यसआ नूरहुम, ए नबी आप देखोगे कि उन मोमिन मर्दों का, मोमिना औरतों का नूर दौड़ रहा होगा, बैन अयदीहिम व बैन, आपको एक बात बताएं, ये साइंटिफिक बात है कि ये जो नूर है, ये जो रोशनी है, आजकल रोशनी का सबसे बड़ा जरिया क्या है, इलेक्ट्रिक पावर, इलेक्ट्रिक से ज्यादा तेज रफ्तार दुनिया में इस वक्त कोई चीज नहीं, एक मिनट के अंदर कई लाख किलोमीटर इसकी स्पीड है। पुल सिरात पर जब वही स्पीड आपके पास होगी, आपके ईमान में, आपके अमल सवाल में, तभी आप पुल सिरात क्रॉस कर सकते हैं। इसको आप हल्के में मत लीजिए, बहुत गंभीरता पूर्वक सोचिए इसको, अल्लाह ताला हमें और आपको समझने की तौफीक अता फरमाए। अब इधर ये आगे बढ़ रहा है अपनी रोशनी लेकर के, औरतें मर्द सब चले जा रहे हैं, उधर फरिश्ते उन्हें खुशखबरियां सुना रहे हैं, अल्लाह अकबर, कितने खुशनसीब है वो लोग जिन लोगों के कानों में उस वक्त ये आवाज पड़ी, बुशराकुमुल यौम, बुशराकुमुल यौम, ए मोमिन मर्दो मोमिना औरतो, तुम्हारे लिए बड़ी बशारत है, खुशखबरी है, जाओ तुम्हारे लिए हमेशगी की जन्नत मुबारक हो, तुम्हारे लिए हमेशगी की जन्नत मुबारक हो। अब ये सारे के सारे लोग निकल जाएंगे, इतने में जैसे ये पुल सिरात पर जाएंगे दोस्तों, एक बार की उनके पीछे चलने वाले लोग अंधेरे में डूब जाएंगे। ये बड़ा भयानक मंजर है, समझे। अल्लाह ताला हम सबको उस मंजर से बचने की तौफीक अनायत फरमाए। अभी पुल सिरात पर कदम रखा ही था कि तब तक गुल हो गए रोशनी, एकदम खूब अंधेरा छा गया। अब क्या करेंगे, तो ये जितने भी अंधेरे में डूबे हुए लोग हैं मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, धनवानों, बलवानों, काजियों, काइदों, गाइडों, जो भी हो, उस वक्त जब अंधेरे में डूब जाओगे तो वो जो पुल सिरात क्रॉस कर रहे हैं ईमान वाले, रोशनी वाले, उनको बुलाएंगे। इस मफहूम को अल्लाह ताला ने कुरान में यूं बयान किया है, यौम यकूल मुनाफिकून वल मुनाफिकात लिल्लज़ीन आमनु ज़ुरूना नक्तबिस मिन नूरिकुम, ए हाजी साहब, नमाजी साहब, पड़ोसी साहब,
हमारे चचा साहब, भतीजे साहब, मौलवी साहब, मुफ्ती साहब, वली साहब, पीर साहब, फकीर साहब, रुक जाओ, हमको भी साथ ले लो। उसकी एक मिसाल मैं देता हूं। इतना बड़ा, ये इतनी बड़ी मस्जिद है, जूते आपने उधर निकाले, उधर निकाले, उधर निकाले, हा? अगर एक बार की लाइट कट जाए और मजलिस की बर्खास्तगी का ऐलान हो जाए तो जिसके हाथ में टॉर्च होगा वो फौरन अपना जूता तलाश करेगा, पहनेगा, चल देगा, और जिनके पास नहीं होगा वो क्या करेगा? बहुत दिन रुक गया तू, हम हुक्त नहीं दिखा रहे, हमारी जीत होता है, इसके अलावा कोई और तरकीब होगी? बिल्कुल यही मफहूम याद रखो तुम। और उसके बाद वहां देखो कि पुलसरात ईमान वाले मर्द औरतें क्रॉस कर रहे हैं। उन क्रॉस करने वालों में औलिया भी है, कुतुब भी है, अब्दाल भी है, उलमा भी है, फुकहा भी है, जोहला भी है, नमाजी भी है, परहेजगार भी है, बहुत तरह तरह के लोग आगे बढ़ रहे, रिश्तेदार भी है, एक साथ दावतें उड़ाने वाले भी है, एक साथ नमाज पढ़ने वाले भी जा रहे हैं, और बेचारा जो पिछड़ा हुआ है, अंधेरे में डूबा हुआ है, उसका क्या रहा है? उन्ज़ुरूना, अरे भैया रुक जाओ थोड़ा सा, नक्तबिस बिनूरिकुम, हम भी आपकी रोशनी के साय में चलना चाहते। अब वहां पर रिश्ता देखो कैसा कट रहा है। क्या कहा किसे? अपना सिमट गया, पराया सिमट गया, अपना सिमट गया, पराया सिमट गया, सर पर चढ़ी जो धूप तो साया सिमट गया, सर पर चढ़ी है धूप ये, और अब बुलाना अब्बा अम्मा, मौलाना वही, मौलाना कलाम, मौलाना फलान, मौलाना नियाज, क्या कह रहे हैं, क्या जवाब दे रहे हैं? आज कूदते हैं लोग वसीलों के नाम पर, आज कूदते हैं लोग बुजुर्गी के नाम पर, आज कूदते हैं लोग पता नहीं किस किस नाम पर, शजरनामा के नाम पर, कागज के टुकड़ों के नाम पर, बड़ा घमंड बना रखा है। कितनी लाशें बहुत देर तक रोक दी जाती है, जनाजे दफन नहीं किए जाते, क्या क्यों? कागज का टुकड़ा नहीं मिला। सुनो, कान खोल करके सुनो, वो वक्त होगा, न तुम्हारा बाप तुम्हें रोशनी देगा, न तुम्हारी माँ तुम्हें रोशनी देगी, न तुम्हारा मौलवी तुम्हें रोशनी देगा, न तुम्हारा मुफ्ती तुम्हें रोशनी देगा, दुनिया की कोई ताकत तुम्हें अपनी रोशनी के साथ ले जाने को तैयार, बोलो, अरे बोलो, तैयार नहीं होगी, हरगिज नहीं होगी। समझे क्या कहता है? इलियो, ओए बलक, हमारी तरफ मुंह मत करना, कुरान का तर्जुमा, इलियो बलक, घूम, इधर आना नहीं। ये कौन कह रहा? वही जी पर हम तकिया लगाए बैठे, वही जी पर हम भरोसा किए बैठे, वही जिनके कागज के टुकड़े पर हम आसमान से बात कर रहे हैं, वही जिनके कागज के टुकड़ों पर हम जन्नत की सैर कर रहे हैं, वही जिनके कागज के टुकड़ों पर हम मुनकर नकीर से झगड़ा कर रहे हैं और मुनकर नकीर को भगा रहे हैं। अकीदा यहां तक पहुंच चुका है कि कागज का टुकड़ा उछल पड़ेगा। तो तुमको मालूम नहीं, तुमको मालूम नहीं ये कौन हस्ती है? कागज मुनकर नकीर सन्न हो जाएंगे, सुनते ही एकदम चुप हो जाएंगे। ये अकीदा हमारे दिल अल्लाह ताला कहता है, वो मंजर पेश करता है, लोगों के जहनों के दरीचे खोल रहा है, ये देखो, ये पढ़ जाओ, वल तमसु नूरा, तुम भी मुसलमान हो ना, तुम भी ईमान वाले हो ना, तुम भी नमाजी हो ना, तुम भी परहेजगार हो ना, तुम भी हाजी हो ना, तो तेरे पास रोशनी क्यों? जा तलाश कर, भाग से। ये मफहूम बनता है, इरियो फल तमसु नूरा फजूल बबैनहुम बिसूरिल हुबा। अब सुनो मंदिर ऐसे पलटेगा, ध्यान से देखना मेरे दोस्तों, मेरी माँ और भाई दोस्तों, ऐसे पलटेगा जिधर से आया था, अभी पलटा और उधर एक दरवाजा नमूदार हुआ, एक बहुत बड़ी चार दीवारी नमूदार हुई, दरवाजा का इब्तदाई हिस्सा रहमतों से भरा हुआ, वो अजाब से भरा हुआ, अंदरूनी हिस्सा रहमतों से भरा हुआ, ऐसे लोगों को अल्लाह ने मुनाफिक कहा। समझे, दुनिया में जिनका चेहरा कुछ होता है, अंदर कुछ होता है, जबान पर कुछ होता है, मन में कुछ होता है, हमारी देहाती जबान में एक मसल है, मन में आन बगल में छुरी,
बड़ा मशहूर मुहावरा है, मन में आन बगल में शूरी, कब दाव पाई कब काटी मूरी। समझे? तो बात लोगों की अंदरूनी कैफियत यही होती है और वो मुनाफिक होते हैं। क्या होते हैं बोलो? मुनाफिक होते हैं। इनमें मर्द भी होते हैं औरतें भी होती है। अब ये बेचारे जैसे ही पीठ पीछे किए, सब आजाद भड़क रहा है, हिम्मत नहीं पड़ रही कि अंदर जाए, उस दरवाजे को क्रॉस करें, फिर पलट कर जाएंगे। मुख्तसर में बतला रहा हूं, मेरा टाइम मेरे ख्याल से हो चुका होगा, है ना? देखा ना आपने, दो मिनट ही रह गया। अब वो बेचारा जो भी इधर से मुड़ा जा रहा है जन्नत में पहुंचने की कोशिश कर रहा है, उस रास्ते से यारो न जाए रतन न पाए मादन, फारसी का मुहावरा है, न भागने की जगह न ठहरने की जगह है। अब उसको जाना ही जाना है, उस पुरसरात से गुजरना ही गुजरना। इधर ये चारों तरफ से ऑटोमेटिक कांटे उसको नोचने लगेंगे, काटने लगेंगे। बड़ा दर्दनाक मंजर है मेरे अजीजों, मेरी माओ, मेरी बहनों, मेरे नौजवानों। आज अपने फेस को बनाने के लिए हजार हजार रुपए के सैलून में जाता आदमी, दो मिनट का काम, पांच मिनट का काम, एक घंटे में 500 रुपया, 1000 रुपया दे करके आता है इसी फेस को दुरुस्त करने के लिए। अरे इस फेस की ऐसी तैसी हो जाएगी, चेहरे का जोग्राफिया भंग हो जाएगा, तुम्हारे जिस्म का जोग्राफिया तितर बितर हो जाएगा, जिस्म में दोस्त नाम की कोई चीज नहीं रह जाएगी। कुछ ही पल, कुछ ही परत, कुछ ही कदम चलने के बाद ये कांटे तुम्हारे जिस्म को नोच नोच कर जहन्नम से कर देंगे, जहन्नम में पहुंच जाएंगे। जब जहन्नम में पहुंचेंगे तो ये बिल्कुल ढांचा बन जाएंगे हड्डियों का, और वही हड्डी उछल उछल कर रोएगी। इस दर्दनाक मंजर से बचो, अल्लाह ताला बचने की तौफीक दे। समझे? इस हालत ज़ार पर तरस खाओ, अपने आप पर तरस खाओ। ये वाक़े होने वाले वो हकीकी वाक़यात हैं जिसमें कोई तरमीम, तंसीर, किसी भी तरह का लचर बोझ, किसी भी तरह का शक शुबहा, बोलो ए जोर से बोलो, शक शुबहा हरगिज़ नहीं है। ये पत्थर की लकीर है और इन सारे वाक़यात से हमें गुजरना है। ये तकरीरें जो होती है दोस्तों, इन्हीं बातों को आप तक पहुंचाने के लिए होती है, आपके जहन के दरीचों को खोलने के लिए होती है। हम लोग तो बुढ़े हो गए कहते कहते, चिल्लाते चिल्लाते। अल्लाह ताला ने बहुत से लोगों को हम लोगों के जरिया सुन्नत पर अमल करने की तौफीक भी बख्शी है। अल्लाह के फजल करम से गांव के गांव आले हदीस हुए हैं। इस बात पर मैं जितना भी शुक्रिया अदा करूं कम है, और ये नाक सजदे में रगड़ रगड़ के खत्म कर दूं तो भी कम है। अल्लाह ताला ने मुझ जैसे हकीर फकीर गुनहगार के इन्हीं टूटे फूटे अंदाज से बहुत से लोगों को हिदायत दी है, और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आप लोगों के दिल के दरवाजे को भी खोल दे। समझे? इसमें आगे की बड़ी बातें रखी, मैंने सोचा था कि कुछ कहूंगा, लेकिन हम बाउंडेड हैं और बदनसीबी से हम जो है सदर, हमको बना दिया गया। मैं सदर उधर के लायक नहीं हूँ, शायद मसलहत आप लोग ही समझेंगे। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ इस महफिल को अल्लाह कबूल फरमाए, इसमें आने वाले हमारे जो अहबाब हैं अल्लाह ताला उनकी आमद को कबूल फरमाए, उनकी इस बैठक को कबूल फरमाए, और हमारी माएँ बहनें बेटियां जो तशरीफ लाई हैं अल्लाह ताला उनकी आमद को भी कबूल फरमाए, और उनको हिदायत की तौफीक इनायत फरमाए। माओ बहनों को मैं एक बात चलते चलते कहने की जुरत कर रहा हूं कि इस वक्त हमारी माएँ और बहनें फैशनेबल चीजों की दिलदादा हैं, दीवानी हैं। ये बहुत महंगा पड़ने वाला है क़यामत के दिन, बहुत महंगा पड़ने वाला है। सादगी अपनाओ, अल्लाह ने जो चेहरा दिया उस पर खुश रहो, उस पर रंग मत पोतो। तुम्हारी रंगत निखरने वाली है उस दिन जिस दिन तुमको मोमिनात की सर्टिफिकेट देकर
तुम्हारे ईमान अमले सारे की रोशनी में अल्लाह ताला तुम्हें चलाएगा, उसके बाद नारे हयात में नहलाएगा, फिर तुम्हारा वो मकाम आने वाला है, तुम्हारा वो रुतबा आने वाला है कि जन्नत की हूरें तुम पर रश करेंगी। बोलो सुभान अल्लाह। जन्नत की हूरें तुम पर रश करने वाली हैं, ललचाई हुई निगाहों से देखने वाली हैं। एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे तो बहुत ज्यादा तारीफ किया हूरों की, क्या ऐसी होंगी वैसी होंगी। एक सहाबिया थी बेचारी, कहती है अल्लाह के रसूल, ये दुनिया के मर्द लोग जब इतनी खूबसूरत खूबसूरत हूरें पा जाएंगे तो हम लोगों को कहां पूछेंगे, हमें कौन ताकेगा, हमें कौन देखेगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या प्यारी बात कही मेरी माँ और बहनों, कहा कि तुम लोगों ने 14वीं रात को आसमान की तरफ कभी देखा है? कहा देखा है। कहा उसने तारों को टिमटिमाते देखा? कहा। कहा चांद को चमकते दमकते देखा? कहा। कहा ऐ मेरे सहाबा की बीवियों बेटियों बहनों, जितना चमकदार उन तारों में ये चांद नजर आता है उतना ही चमकदार अल्लाह ताला तुम्हारा चेहरा बना देगा। हूरों के मुकाबले हूरें तुम्हारे सामने टिमटिमाते हुए तारे की तरह हो जाएंगे और तुम चौदहवीं के चांद की तरह हो जाओ। लेकिन शर्त यह है, ये जो दुनिया के खुराफात हैं, दुनिया की रंगीनियां हैं, दुनिया की रानाइयां हैं, दुनिया की आराइयां हैं, दुनिया की जेबाइयां हैं, इनसे बच ले जाओ। अल्लाह ताला तुम्हें बचने की तौफीक इनायत फरमाए और हम मुसलमानों को बचाने की तौफीक इनायत फरमाए। ये चंद बातें बस ऐसे ही क्या कहते हैं उसको ऊटपटांग अंदाज में हो गई, अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए और आपको हम